Hi guys, I'm still not well, still I have cough and cold, but still surviving. But छुट्टी ज़्यादा नहीं मिली है ऑफिस से, बैक टू वर्क. बट छुट्टी जो मैंने ली थी वीडियोस अपलोड करने के लिए तो मैं कर नहीं पाई हूँ बिकॉज ऑफ माई बैड हेल्थ. सो देखते हैं, मे बी 2 or 3 days में बैक टू नॉर्मल, देन आई विल मेक वीडियो ऑन यूट्यूब.